हे गाइस, आज हम लोग पीसी करेंगे बिल्ड। तो जैसा कि ये मदरबोर्ड है आसूस का B450 मदरबोर्ड है वाईफाई। और जैसा कि ये आप लोग देख सकते हैं, ये है हमारा CPU Ryzen 5 5600। तो ये एक CPU है और ये हम लोगों ने इसको इस तरीके से जो कट होता है उसको देख के हम नॉर्मली इसको यहाँ पे लगा देंगे, ठीक। और जैसे ही रखेंगे और ये हिले डुलेगा नहीं, उसके बाद इस पिन को पकड़ के लॉक कर देंगे, ठीक। उसके बाद इसके फ़ैन कूलर को रख के फटाफट से इसको टाइट कर देंगे। इसको डायगोनल में करेगा, जैसे कि फर्स्ट इधर से करिएगा, देन उधर से सारे चारों पेचेस को आपको अच्छे से टाइट कर देना है, जिससे कि ये हिले डुले नहीं। बिकॉज अगर हिले डुलेगा तो दिक्कत हो जाएगी, आपका CPU अच्छे से वर्क नहीं करेगा, आपका पूरा PC बिल्ड बेकार हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे M.2 जिसको NVMe NVMe कहते हैं, SSD जिसको बोल सकते हैं आप, तो इसको फटाफट से आप लगा के इसको टाइट कर दीजिएगा। इसकी जगह आप SSD भी यूज़ कर सकते हैं या तो हार्ड डिस्क भी, बट अब मैं प्रेफर करूँगा कि एक 250 GB की NVMe लगाएं, जिससे आपको बेटर परफॉर्मेंस मिले, ठीक। इसको लगाने के बाद अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको रैम लगानी होगी। आप 2 स्टिक लगा सकते हैं, 8-8 GB की या 16-16 GB की, जो आपका बजट बनता है उस हिसाब से आप लगा सकते हैं। और फर्स्ट रैम हमेशा फर्स्ट हेडर में या सेकंड हेडर में लगाइएगा, और जो सेकंड रैम होगी वो थर्ड में या तो फोर्थ में आप लगाइएगा। मतलब फर्स्ट या थर्ड या सेकंड या फोर्थ, मतलब इस तरीके से आपका कॉम्बिनेशन रखना होता है कि आपको परफॉर्मेंस बेटर मिले। अगर आपके मदरबोर्ड में 2 स्लॉट हैं तो आप नॉर्मली लगा सकते हैं, आपको पता है। अदरवाइज़ इस तरीके से आप लगाएंगे, ठीक। यहाँ पे इस तरीके से लगाने के बाद आप इसको प्रेस करेंगे और यहाँ पे आपको क्लिक की आवाज़ आएगी, देन आपका रैम फिक्स हो जाएगा। उसके बाद आपको आपका कैबिनेट देख लेना है। कैबिनेट को आप यहाँ से जो शीशा जो टेम्पर्ड होता है वो निकाल लेंगे। उसके बाद इधर से यहाँ पे 2 यहाँ पे बोल्ट्स रहेंगे, उसको फटाफट से आपको खोल लेना है। खोलने के बाद आपको सारे इसके अंदर केबल्स एंड आपको जो इसके साथ पेचेस मतलब बोल्ट्स वोल्ट्स है वो सारी चीज़ें मिल ही रहती हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने मदरबोर्ड जो आप मदरबोर्ड में आपको आयु शील्ड मिल जाती है, उस आयु शील्ड को लेना है और अपने कैबिनेट में ये आयु शील्ड को आपको फिक्स कर देना है। तो कुछ इस टाइप से आपको देख लीजिए, इस तरीके से आयु शील्ड होती है और आपको फिक्स कर देना है। तो यहाँ देखिए हम लोगों ने अपना मदरबोर्ड को अपने कैबिनेट में फिक्स कर दिया है बहुत ही अच्छे तरीके से। आपको भी इस तरीके से कर लेना है। उसके बाद आपको अपने SMPS जो पावर सप्लाई होती है उसको फटाफट से खोल लेना है, और इतनी सारे केबल से कि आपको डरना नहीं है, क्योंकि इसमें सब कुछ एकदम दिया रहता है। कभी भी आपको ये दिक्कत नहीं होगी कि आपका CPU ऑन ना हो। और हाँ, हमेशा जो फैन साइड वाली जो फैन साइड होता है वो हमेशा डाउन की तरफ रहेगा, क्योंकि जो वाटर फ्लो है वो आपका नीचे की तरफ जाए, वरना कहीं गलती से आप ऊपर लगा दो बट फूक जाएगा, तो वो काम मत करिएगा। ये चीज़ हमेशा देख के लगाइएगा। तो इस तरीके से आपको कुछ केबल मैनेजमेंट कर लेना है, जिस तरीके से हमने किया है तो आप अपने तरीके से कर सकते हैं। केबल मैनेजमेंट करने के बाद अब आपको यहाँ पे इस तरीके से जो भी मतलब आप जिस तरीके का लुक रखना चाहते हैं वो देखिए। यहाँ मैंने ग्राफिक कार्ड भी लगा दिया है, एक मैंने 1650 लगा दिया है इसके साथ। और यहाँ इस तरीके से आपको अपने कंप्यूटर को ऑन कर लेना है। तो इस तरीके से आपका यहाँ आ जाएगा, आपको बायोस मोड पे इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद अपना फटाफट से आपको विंडोज़ इंस्टॉल कर देनी है। विंडोज़ इंस्टॉल करने के बाद कुछ इस तरीके से आपका कंप्यूटर रन होगा। तो देखिए यहाँ पे जैसे नॉर्मली हमने म्यूज़िक प्ले कर दिया है, ये हमने PC बिल्ड कर लिया है। देन आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा स्मूथ वर्क कर रहा है हमारा PC, और लुक भी आई थिंक मुझे मतलब मेरे हिसाब से नॉर्मली जिस बजट रेंज में हमने बनाया है उस बजट से काफ़ी बेटर है। तो ये हमारा जो PC का बजट बना है वो 70-80 के गया था। तो इस तरीके से आप भी अपना PC खुद का बिल्ड कर सकते हैं और ख़ुद ही आप घर पे इस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। थैंक